भारत शरारत से बाज आने का नाम ही नहीं ले रहा। एक बार फिर चनाब में मजीद पानी छोड़ दिया और फिर सतलुज में मजीद तुगयानी आ गई। पाकपतन के 23 गांव डूबने से 64,000 से ज्यादा लोग मुतासिर हो गए। 25,000 लोगों को निकाल लिया गया। 53 गांव ऐसे हैं जो मुकम्मल तो नहीं डूबे मगर उनमें भी अच्छा खासा पानी आ गया है। 67,000 एकड़ रकबे पर खड़ी फसलों का नामो निशान तक मिट गया। वो तो शुक्र है 4,106 मवेशियों को बचा लिया रेस्क्यू एहलकारों ने, वरना फसलों की तबाही के साथ साथ जानवर भी हलाक हो जाते गरीब किसानों के।